आमर संस्कृति आमर संस्कार सर्वदा रहू आम सहित। भारतर महान ग्रंथ आउ काव्यगुड़िकर संपूर्ण संकलन सब्सक्राइब करंतु तिलक। सीता डाकी पठाइले चतुर सखी सुंदर सकले सीताणी बाकु गले। जनक डाकिले राजांकर गाथा गाई से माने आसिले। आमे बंदी गण
आमे बंदी गण आम राजांको गुणावली बखाण करू मिथिलार प्रजापति जनक राजांको गरिमार गुणगान करू आमे बंदी गण धर्मात्मा तुमको नमन करे विश्व सारा मिथिलेश मिथिल को देई गले जसधारा कुले जनमी तांको जनक जस बढ़ाइले सेथिपाई जनक मिथिल राजा बोलाइले ए कुलर सबु लोक वीर जशोसी दया धर्मी जन थिले आमे बंदी गण आम राजांको गुणावली बखाण करू आमे बंदी गण आम महाराजांको महिमा अपरंपार तांको नाम गाइले घुंचीब दुख आमर राजा रसलमांको आमे अटू भारी जिए आमको देले राजा जनक उपकारी मिथिलावासी धर्म अवतार एही राजांको अभिमान करू आमे बंदी गण आम राजांको गुणावली बखाण करू आमे बंदी गण कहती नृपति जाई सुण पण मोर जहाँ भागे थिब हेब पति तोर एबे आमर चारण सभारे महाराजंकर पणर घोषणा करिवे। शुणन्तु शुणन्तु समस्ते शुणन्तु एहा सर्वविदित जे राजकुमारी सीतांकर विवाहर गोटे शर्त अछि जो सुरवीर एही शिवधनु को उठाई बाण चढ़ाइबे तांको सहित राजकुमारींकर विवाह हेबो। सुनो हे सकल महिपाल शिवधनु उठाइब महिर से वीर अति कठिन कार्य सभी को गोचर रावण बाण अटई अति भारी देखी दशानन गर्भे फुलोई जे भांगिब ताकू देवी दंड कठोर शुण सभाजन उपस्थित सुरवीर त्रिभुवन जय समेत बई देहि विनय विचारे अटंती अति स्नेही एबे एई स्वयंवर कार्य आरंभ करा जाउछि। निज निजर वीरता और पराक्रम दर्शाइबा पई आमे समस्तंकु आमंत्रित करूछु।
मोर यही आशंका थिला जदि महाराज पण पूरा न हुए तेबे कौन हब मु तांको कहिथिली जे एपरी शर्त रखिक लाभ कौन जहा फल कि राजकुमारी को जीवन उपर आंच आसो धैर्य धर अपा यही अवसर अधिराइबा पई नुहे অতি গর্বরে বীর শিব ধনু ধরই নপারে উঠাই কোটি হাতি বড় পাই যাহার ভাল বিচার হৃদে নাহি চাপ সহিত যাই ভূমিরে পড়ই দমকাই সে মুড় পুଣି ধনু ধরই উঠাই ন পারি চালে লজ্জিত হই মনে মনে নিজকু ভাবি মহাবলী অধিক অধিক তার গর্ব আসই নহলই শম্ভু আসন সেই পরি কাম বচন শুনি সতী যে পরি बस बहुत ही गला
आउ उपहास नहले भलो होता। देश देश द्वीप द्वीपरू बड़ा बड़ा राजा और राजकुमार मोर पण कथा शुणी एठाकू आसीचंती। मु यह मध्य देखुची जे एई सभारे ना केवल मानव परंतु अनेक देवता और दानव मध्य मनुष्य रूप धारण करी आसीचंती। किंतु मते दुखरे कहिबाकू पड़ुछि जे निजको परम पराक्रमी रणवीर सूरवीर बोली घोषणा करुथुवा लोकंक भिड़रे जणे हेले प्रकृत वीर केही नाहंती। सीता भली दिव्य पत्नी महान जश अनुपम कीर्ति एका सांगरे पाइबा पाई मु केवल बल और पराक्रमर शर्त रखी परंतु एही सूरवीर मानक मध्य काहरी पाखरे भी सही शर्त दर्शाइबार क्षमता नहीं। एही शिवधनु को उठाइबा किंबा बाण चढ़ाइबा कथा तो दूर केही एहाको हलई सुधा पारले नहीं। जदि एक कथा मु आगरु जानी थांती तेबे मु एही परी पण करी निजको लोक हसा करी न थांती। आज मोर दुख मोर निराशार कौनसी पारावार नहीं। जदि मुझे प्रतिज्ञा भंग कर दिए तेबे कुलर कलंक रूपे विदित हेबी पूर्वजंकर सुकृत नष्ट करदेवी। आउ जदि मोरे पण रुहे तेबे मोर पुत्री आजन्म कुमारी रहिबो तार जीवन विफल करिवार पाप मो मस्तकरे लागिबो। आज निराशार एई अथाल सागर रे डुबिला बेले मते चतुर्दिगरे केवल कापुरुष ही देखा जाउछंती। लज्जारे नई पड़िबा एमानंकर चेहरा केवल मते गोटिए कथा कहूची, जनक लज्जारे बुड़ी बर। कारण आज एई पृथ्वी वीरहीन हो जाइछि। बस महाराज बस। एपरी लज्जाजनक अनुचित कथा कहवा पूर्व आपन को एक कथा मन पड़लानी जे एई सभारे सूर्यवंशी रघुकुल नंदन श्री राम मध्य बसिचंती। महाराज जनक जेउ सभारे जड़े सूर्यवंशी उपस्थित थिबे सेही सभारे एपरी कथा कहवा पई केही साहस करंती नहीं। आउ आपण तो रघुकुल नंदन श्री रामंक सम्मुखरे वीरतार बाजी मारुचंती। कौन आपण यार परिणाम जानिचंती? मते मो भाई चरणर शपथ जदि मोर गुरु मते आज्ञा देबे तेबे पूर्ण शिव धनु कण ए संपूर्ण ब्रह्मांड को गोटे पेंडु भली उठाई खंड खंड करी उठाई फोपाड़ी देबी। लक्ष्मण मते क्षमा करंतु भाई, मु आपणकर अपमान सही पारिली नहीं। मते आज्ञा दियंतु जेपरी मु महाराज जनकंकर अपमानजनक शब्दर समुचित उत्तर दे पारिबी। शांत शांत रुह वत्स, निज आसन रे बस। कहार अपमान करिवा मोर उद्देश्य नथिला। क्रूर निराशा जोगु एहार उद्गारण होइछि। जदि कहार अवहेला होइथिबो तेबे से मते क्षमा करिवे। स्वामित्र समय शुभ जानी कहिले हर से अति स्नेह बाणी।
बचन शुणी सिरे पद नुआई हरस विषाद किछि मने न सई चलिले सहजे अति जगतपति मन अरण्ये जेन्हे मत हस्ती उभा हेले अरुण मंच परे रघुबर बालक जाई विकसे सन्थ समाज सारा हरसे नयन भिगाई देख एबे ये पराक्रम देखा आसीगला अच्छा एबे चढ़ई पहाड़ उठेबा आसीगला देख एबे मुनि विश्वामित्र भी आमको परिहास करने को बाहर लेनी तेणु यही बालक को पठाई देछन्ती शिवधनु उठाइबा पई भविष्य कथा किए जानी अपा जहाँ हेउची हेउ ना किपर हेबाकू देबी एमिति लागुची महाराज जनक बुद्धि भ्रष्ट हो जाइछि कारण से बालक को मना करू नांती जे धनु को एकरु आरक बड़ी महाप्रतापी राजा हलै पारले नाही ताकू ए पुष्प भली कोमल बालक भला किपरि उठाइब प्रथमरु आमर बहुत अपमान हेलाणी आउ एबे आउ उपहास करांतु नहीं महाराज देश देश द्वीप द्वीपरु बड़ बड़ राजा और राजकुमार मोर पण कथा शुणी यही स्वयंवर सभा को आछंती किंतु मते गभीर दुख सह कहवाकू पड़ुछि जे निजकू बड़ पराक्रमी रणवीर सूरवीर बोली मानुथुवा ए लोकंक भिड़रे गोटिए हेले प्रकृत वीर केही नाहंती बस महाराज बस एपरी लज्जाजनक अनुचित कथा कहवा पूर्व आपन को एक कथा मन पड़लानी जे एही सभारे सूर्यवंशी रघुकुल नंदन श्री राम मध्य बसिचंती महाराज जनक जे सभारे जड़े सूर्यवंशी उपस्थित थिबे सेही सभारे एपरी कथा कहवा पई केही साहस करंती नाही आउ आपण तो रघुकुल नंदन श्री रामंक सम्मुखरे वीरतार बाजी मारुचंती लक्ष्मण मते क्षमा करंतु भाई मु आउ आपणकर अपमान सही पारली नहीं शांत रुह वत्स निज आसन रे बस हे राम भंज धर भार पितांक मनर जनक शपथर गुरु वचन शुणी सिरे पद नुआई हरस विषाद किछि मने न सई चलिले सहजे अति जगतपति मन अरण्ये जेन्हे मत हस्ती रामंकु सभारे देखिणो बोई देहि
भगवान तुमे त्रिभुवनवासी कर हे मते रघुनाथंक दासी कर हे मते रघुनाथंक दासी जहारा भाग्यरे जिए ठाए लेखा होय मिले से ताहाकु सत्य वचन अटय मिले से ताहाकु सत्य वचन अटय राम दर्शने माने माने से छवि जे थाई लाखी सीता चित्तर मन भावना जानी विचलित सखी दृष्टि से तनुरु फेरी न पारई मुख मंडलु अमृत झरई संसार बोझरु मुक्ति न पाई समय बीती गले कांदुकी पाई मने भावी जानकी गोरी प्रभु कुल तिलक प्रीति रे भरी मने मने दूररू प्रणाम करती अति आदरे राघव धनु उठाती जाओ पुत्री बरमाला पिंधाई दियो जाओ पुत्री जाओ दुई चारु चरण चालिण चालिण
श्री रघुबर समीप हेले जाइण सते की लाज कुड़ी लताटिए धीरे धीरे जाए मुदिण मुदिण धीरे धीरे जाए मुदिण मुदिण श्री राम चकित देखी आज सभारे सीतार रूप कला परशुराम देख भगवान परशुराम आसीगले बहुत क्रोधित जଣା पड़ुछंती से कौन पुणी क्षत्रिय मान वध करेंगे नहीं नहीं से इंद्र को वचन देइछंती से कदापि क्षत्रिय मानक ऊपर शस्त्र उठाइबे नहीं चलो तांको नमस्कार करवा नहले से रागी जिबे चलो चलो मु उग्रसेन को पुत्र चित्रसेन भगवान परशुराम को प्रणाम करुछि मु राजा बुद्धसेन आपण को प्रणाम करुछि मु राजा देवदत्त को पुत्र सोमदत्त आपण को प्रणाम करुछि हर्षलोमान को पुत्र जनक भगवान परशुराम को चरण रे प्रणाम करुछि कल्याणमस्तु ये मोर पुत्री सीता आपणकर आशीर्वाद चाहे सौभाग्यवती भव प्रभु मिथिला रे आपणकर स्वागत कल्याणमस्तु अभिनंदन है जामदग्मे नमस्तुभ्यं ब्रह्मर्षि वत्स आग को आस भगवान परशुराम चरण वंदना कर निजर परिचय देल नहीं तुम्हें दुहे आपण तो स्वयं भगवान आउ भगवान तांकर प्रत्येक भक्त को चिन्हती यह भावी जे आपण निजर एई दास को निश्चय जानिथिबे यह जानी परिचय देवा आवश्यक मन कले नहीं एमाने अयोध्या नरेश दशरथंक सुपुत्र राम और लक्ष्मण आपण बहुत शुभ अवसर रे आछंती प्रभु आसंतु आसन ग्रहण करंतु एई मीठा मीठा कथा रे
तुम्हें मते बहकाई पारिबो नाही मूर्ख जनक। मु महेंद्र पर्वत रे तपस्या करुथिली कि शिवधनु भांगिबार घोर शब्द सुना गला। मु जानिबाकु चाहे आमर आराध्य देवता शिवंकर धनु भांगिबार दुस्साहस किए से कला। कहूनु कहीं कि मूर्ख कह कह कहार मृत्यु मते पर्यंत टाणी आनी जल्दी कह नहले जे पर्यंत तोर राज्यर सीमा से पर्यंत पृथ्वी को मु ओलट पलट करी रखी देवी। तोर समस्त राज्य नष्ट करी देवी, नष्ट करी देवी। प्रभु शिवधनु को भांगी देबा एपरी दुस्साहस केवल आपणकर दास ही करि परिबो। सेथिपे कोन आज्ञा देबे आपण मते कहंतु। सेवक सही जे सेवा करे, जे शत्रुता करे ताकू शत्रु भावी ताकू दंड देवा उचित। जे शिवधनु को भांगीची से सहस्र भाव बळी मोर शत्रु। सावधान जनक, विश्वामित्र ओ एठी एकत्रित होइथिबा राजा माने एवं एई समस्त सभा को मु सावधान करी देउची कि जेउठी से अपराधी लुचिछि ताकू बाहर को आनी छेड़ा कर दिया जाऊ, अन्यथा मु सेई शिवद्रोही को मृत्यु दंड देवी। एहा बुझिनियो जे तम मानक मध्यरु जनकर मध्य प्राण रहिबो नाही। गोटे धनु भांगी गला बोली एते क्रोधित हेबार आवश्यकता कोन? आमे तो बाल्यावस्था अनेक धनु भांगिचु, सेते बेले तो कई क्रोध करी नाहंती। राजार पुआ टिके बुझी सुझी कथा कह। समग्र विश्व रे सम्मानित महाशिव धनु को पिलांक धनु बळी बाबुचु। एटा सेई धनु जेउथिरे शंकर तीव्राईर बद्ध करिथिले। ब्राह्मण देवता आपण को धनु धनु रे फरक जना पडुथिबो। आमे तो क्षत्रिय, धनु बाण रे खेलिबा आमर नित्य कर्म। आम पाई तो सबु धनु एका भली। न बुझिबार गोटे सीमा अछि। लागुछि जेपरि जीवन प्रति तोर मोह नाही। मोर मोह थाउ कि न थाउ, किंतु लागुछि आपण को ए पुराना शिवधनु पाई बहुत मोह अछि, जहा भांगी जिबा फल रे आपण पिलांक भली बिळी बिळौचंती। रघुबर याकू हाथ लगाइले ओ या भांगी गला। एथिरे तांकर कोनोसी दोष नाही। हैं एबे क्रोध त्याग करंतु मुनिवर, बहुत धमकेलेनी आपण। लागुछि जे तू तोर मातां को पुत्र हीन करबा को चाहुछु। मु तो तते बालक भाभी ए पर्यंत बंचई रखिथिली। आउ मु आपण को गोटे ब्राह्मण भाभी ए पर्यंत हाथ उठेई नाही। आम कुल रे ब्राह्मण को बध करा जाय नाही, तांकर रक्षा करा जाय। सठ अशिष्ट निरंकुश बालक, तू बोध हुए मते केवल एक वेदपाठी ब्राह्मण बोली भाविछु। तू जानी नहु मु क्षत्रिय कुल नाशक, बाल ब्रह्मचारी, अति क्रोधी सही परशुराम, जे कि बहुत थर एई पृथ्वी को क्षत्रियंक ठारू विहीन करी देइछि। क्षत्रिय राजांकर सकल नाश करी एई पृथ्वी थर को थर ब्राह्मण को दान करिछि। एई कुराड़ी द्वारा मु सहस्र बाउर भुजा काटिछि। एई कुराड़ी द्वारा मु केते थर क्षत्रियंकर लहु पान करिछि। ओ आजि तुमरी लहुरे एही कुराड़ी रो शोष मेंटेइबी। आपण थर को थर मते डराउछंती। एपरि लागुची जेपरि गोटे बालक फुंक मारी पर्वत उड़ेबा को चेष्टा करूची। ब्राह्मण देवता जे वीर से बेसी कथा कहंती नाही, से माने युद्ध करंती। एहा का पुरुषर लक्षण कि युद्ध करिबा परिवर्ते से निजर गुण गाई बड़ बड़ कथा कहंती। विश्वामित्र, जदि एई उद्दंड बालकर रक्षा चाहो तेबे ताकु मो आखि आगरु नहीं जाओ। आपण आखि बंद कर दियंतु प्रभु, मु देखा जेबी नाही। विश्वामित्र, एहा को मोर क्रोध पराक्रमर कथा कुह। निजर गुण गाथा एडे सुंदर बखाणुचंती जे अन्य कहार आवश्यकता ही नहीं। ए पर्यंत आपणकर महान गाथा को बखाणी बखाणी यदि संतुष्ट ही नांती, तेबे सुनांतु किपरि आपण कर्तव्य वीर कुमारंकर दोष देखि क्रोधित होई लक्ष लक्ष क्षत्रियंकर संहार करिथिले। पितांक ऋण किपरि सुझेइथिले, मातांक गळा एई कुराड़ी द्वारा किपरि काटी देइथिले। सुनांतु सुनांतु आपणकर महान कार्यर पुण्य गाथा।
बस बहुत ही गला एबे मते केही दोष देब नाही ए बालक एबे निश्चय मरिब आश्चर्य लागुची कि मो कुराड़ी सामने रे थाई सुद्धा से पर्यंत किपरि बंचिछि मते भी आश्चर्य लगुच कि मोर देवतुल्य भाई को मृत्युदंड देवा कथा केही मो सम्मुखरे करिब ओ मो बाण रे पर्यंत बंचिब लक्ष्मण महामुनि पिलांको दोषरे बड़ माने क्रोधित हुअंती नहीं शांत हो जांतु भगवान तुमे चुप रुह कौशिक नंदन आपण को क्रोध शोभा देउ नहीं प्रभु जदि बालक किछि चपलता देखाए गुरु माता पिता यार आनंद नियंती क्रोध करंती नहीं भगवान आपण तो सबु जानती बालकर कथा को धरंतु नहीं आउ फेर से तो आपणकर कौन सी अपराध करी नहीं आपण को अपराधी मोरी हाथ रे ही धनु भांगी जदि दंड देबे तेबे मते दियंतु